तो अभी खाना दे दिया हूँ दोस्तों धन सिंह भाई और रोहित को। इन लोग जा रहे हैं दूसरे प्लाट में। अभी दोपहर हो रहा है दोस्तों, तो इन लोग अब निकल गए दूसरे प्लाट की ओर। ट्राला को इधर ही खड़ा कर दिए हैं। अब मैं चला जाता हूँ, अब बलकार साइड जाऊँगा दोस्तों, उन लोगों को भी खाना खिलाना है। मैं चलाऊँगा, उन लोग खाना खाएंगे। रखा हूँ, ये खेलन भाई का खाना है। तो पहुँच गया है गाड़ी अपने फील्ड में, बलकार साइड आ गया हूँ दोस्तों मैं। ई दो टन बचता है का भाई? बन जाइए हाँ। ये आउ यही दू ठन है, आउ एडा नौ है। ये दू ठन बस सर। हाँ वो डहान छोटू मना बिकी से। हाँ हाँ। बढ़िया चल रहा है दोस्तों बलकार हार्वेस्टर। दाना खाली हो रहा है दोस्तों अभी। इधर कंप्लीट हो गया दोस्तों, ये देख सकते हैं बचा था वो कंप्लीट कर दिए हैं। दाना भी खाली कर दिए, अब चलेंगे दूसरे प्लाट में। ये हो गया।
तो अभी खेलन भाई अपना धान काट रहा है, देख सकते हैं। और ये उनका ट्रैक्टर। आज अपना ये वाला धान भी कट जाएगा दोस्तों। वो मलकित भी आ रहा है, अभी इसी प्लाट में चलेगा मलकित हार्वेस्टर भी। अभी दाना खाली होगा दोस्तों, इधर ट्रैक्टर है। ये वाला खेत तो कंप्लीट हो गया दोस्तों। अब वो वाला उस वाले में चल रहा है। आज ये पूरा काट दोगे हीरो? पूरा कंप्लीट करोगे आज? हाँ थे ना। ये हमारा हेल्पर हीरो, वो उस हार्वेस्टर के बारे में बात कर रहे थे। वो भी आ रहा है, मलकित हार्वेस्टर भी अभी आएगा, वो कंप्लीट हो जाएगा आज इधर। लो भाई, मलकित भी आ गया। अब हमारा खेत कंप्लीट हो जाएगा। उधर खेलन भाई चला रहा है, और ये अपना मलकित हार्वेस्टर भी आ गया। आज ये वाला हमारा प्लाट कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। सबका काट लिए, लेकिन अपना खुद का बचा हुआ था। उधर चल रहा है अपना बलकार हार्वेस्टर। हार्वेस्टर मलकित भी चालू होने वाला है दोस्तों। और उधर अपना बलकार हार्वेस्टर चल रहा है, देख सकते हैं। मलकित चल रहा है और इधर बलकार, इधर बलकार, और इधर चल रहा है अपना मलकित। ऑगर लगा रहे हैं अभी रोहित भाई।
ऑगर लगने वाला है। तो ये भी चालू हो गया दोस्तों, और ये भी चल रहा है अपना बलकार और मलकित। गीला है दोस्तों वाला, थोड़ा सा खेत इसके लिए है। तो इधर बलकार चल रहा है दोस्तों, और अपना हाँ मलकित हार्वेस्टर इधर चल रहा है। दोनों एक ही जगह, ये अपना ही प्लाट है, घर का काट रहे हैं आज। अपना दोनों हार्वेस्टर एक ही जगह चल रहा है दोस्तों। ये बलकार है। और इधर चल रहा है अपना मलकित 997 हार्वेस्टर।
इस वाले हार्वेस्टर में दाना भर गया है दोस्तों, इसीलिए खड़ा हुआ है। अभी वो ट्रैक्टर जाएगा, खाली करके आएगा। वो वाला खेत गीला था दोस्तों, बहुत ज़्यादा गीला था। खेलन भाई का खेत है। देख सकते हैं दोस्तों, दाना भर गया है पूरा। देख सकते हैं दोस्तों कितना गीला है खेत। ये आ गया दोस्तों ट्रैक्टर, अभी दाना खाली हो रहा है मलकित हार्वेस्टर का।